ਯੈਸ ਬੇਟੇ ਆਪਾਂ ਮੁਹਾਵਰੇ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਕਾਂਗੀ ਇਕਾਂਗੀਕਾਰ ਦਾ ਨਾਮ ਕੁਲਫੀ ਕਹਾਣੀ ਦਾ ਲੇਖਕ ਜ਼ਫਰਨਾਮਾ ਇਕਾਂਗੀ ਕਿੱਸਾ ਲਿਖਿਆ ਬੇਟੇ ਡਾਕਟਰ ਡਾਕਟਰ ਹਰਚਰਨ ਸਿੰਘ ਡਾਕਟਰ ਹਰਚਰਨ ਸਿੰਘ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਪੁਸਤਕ ਨੂੰ ਸਾਹਿਤ ਅਕਾਦਮੀ ਦਾ ਅਵਾਰਡ ਮਿਲਿਆ ਯੈਸ ਜਿਹੜੇ ਮੇਨ ਕੁਐਸਚਨ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕੱਲ ਅੱਜ ਤੇ ਪਲਕ ਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਇਨਾਮ ਮਿਲਿਆ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸਾਹਿਤ ਸਾਹਿਤ ਅਕਾਦਮੀ ਦਾ ਪੁਰਸਕਾਰ ਹੁਣ ਸੇਮ ਆਪਾਂ ਕੁਲਫੀ ਕਹਾਣੀ ਦਾ ਵੀ ਕਰ ਲਈਏ ਲੇਖਕ ਕੌਣ ਹੈ ਸੁਜਾਨ ਸਿੰਘ ਸੁਜਾਨ ਸਿੰਘ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਪੁਸਤਕ ਨੂੰ ਸਾਹਿਤ ਅਕਾਦਮੀ ਦਾ ਅਵਾਰਡ ਮਿਲਿਆ ਬੇਟੇ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਇਹ ਮੇਨ ਕੁਐਸਚਨ ਲਰਨ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਹੈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਕਰ ਲਓ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਟਰਮ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਇਹ ਲੇਖਕ ਲਰਨ ਕਰਨੇ ਤੇ ਕਿਹੜੀ ਪੁਸਤਕ ਨੂੰ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸਾਹਿਤ ਅਕਾਦਮੀ ਵੱਲੋਂ ਇਹਦੀ ਕਿਹੜੀ ਪੁਸਤਕ ਹੈ ਬੇਟੇ ਸ਼ਹਿਰ ਤੇ ਗ੍ਰਾਂ ਗ੍ਰਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਪਿਆ ਹੋ ਸਕਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਰਾਰਾਪੁਰਾ ਗ੍ਰਾਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਪਿੰਡ ਗਾਂਵ ਕਸਬਾ ਸ਼ਹਿਰ ਤੇ ਗ੍ਰਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਸਾਹਿਤ ਅਕਾਦਮੀ ਦਾ ਔਰ ਇੱਥੇ ਕੱਲ ਅੱਜ ਤੇ ਪਲਕ ਜ਼ਫਰਨਾਮਾ ਇਕਾਂਗੀ ਦਾ ਲੇਖਕ ਡਾਕਟਰ ਹਰਚਰਨ ਸਿੰਘ ਇਹਦਾ ਲੇਖਕ ਸੁਜਾਨ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਮੁੱਖ ਪਾਤਰ ਕਰ ਲਓ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਮੁੱਖ ਪਾਤਰ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹਦਾ ਮੁੱਖ ਪਾਤਰ ਕੁਲਫੀ ਕਹਾਣੀ ਦਾ ਮੁੱਖ ਪਾਤਰ ਲੇਖਕ ਤੇ ਲੇਖਕ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਕਾਕੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਆਇਆ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਕਾਹਦੀ ਲਾਲਸਾ ਹੈ ਕੁਲਫੀ ਦੀ ਲਾਲਸਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨਸ ਕਰੀਏ ਨੋਟ ਕਰੋ ਅਸਾਈਨਮੈਂਟ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕੁਲਫੀ ਕਹਾਣੀ ਤੇ ਜ਼ਫਰਨਾਮਾ ਇਕਾਂਗੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਗ੍ਰਾਮਰ ਦੇ ਟੌਪਿਕ ਕਰਾਂਗੇ ਸੁਜਾਨ ਸਿੰਘ ਲੇਖਕ ਸੁਜਾਨ ਸਿੰਘ ਦੇ ਮਾਤਾ ਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਵਾਏ ਹੋਏ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਸ਼੍ਰੀਮਤੀ ਜਮਨਾ ਦੇਵੀ ਤੇ ਪਿਤਾ ਦਾ ਨਾਮ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਲਰਨ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਆ ਆਪਸ਼ਨ ਚ ਆਣਾ ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ ਸਰਦਾਰ ਹਕੀਮ ਸਿੰਘ ਕਿਹੜੇ ਸੰਗ੍ਰਹਿਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਹਾਣੀ ਸੰਗ੍ਰਹਿ ਵਿੱਚੋਂ ਸੁਜਾਨ ਸਿੰਘ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਰਚਨਾ ਹੈ ਸਭ ਰੰਗ ਨਵਾਂ ਰੰਗ ਸੋਰੀ ਕਿਹੜੇ ਕਹਾਣੀ ਸੰਗ੍ਰਹਿ ਨੂੰ ਭਾਰਤ ਸਾਹਿਤ ਅਕਾਦਮੀ ਦਾ ਅਵਾਰਡ ਮਿਲਿਆ ਉਹ ਆਪਾਂ ਆਲਰੇਡੀ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਸਭ ਔਰ ਸਾਰੀਆਂ ਉਹਦੀਆਂ ਰਚਨਾਵਾਂ ਨੇ ਸਭ ਰੰਗ ਨਵਾਂ ਰੰਗ ਮਨੁੱਖ ਤੇ ਪਸ਼ੂ ਤੇ ਲਾਸਟ ਵਨ ਇਹ ਸ਼ਹਿਰ ਤੇ ਗ੍ਰਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਮਿਲਿਆ ਸਾਹਿਤ ਅਕਾਦਮੀ ਦਾ ਅਵਾਰਡ ਮਿਲਿਆ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਸੁਜਾਨ ਸਿੰਘ ਦਾ ਦੇਹਾਂਤ ਕਦੋਂ ਹੋਇਆ ਹੈ ਦੇਹਾਂਤ ਇਹ ਹੁਣ ਡੇਟਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ 1996 1999 ਚਾਰ ਇੱਕੋ ਜਿਹੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆ ਸਕਦੀ ਆਪਸ਼ਨ ਚ 1989 ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਵੀ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਆ ਠੀਕ ਹੈ 19 ਜਿੱਥੇ 39 ਆ ਗਏ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਲੇਖਕ ਹੈ ਜਿਸਦਾ ਦੇਹਾਂਤ ਹੋਇਆ ਸੁਜਾਨ ਸਿੰਘ ਨੈਕਸਟ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਕਿਹੜੇ ਦਿਨ ਝਟਪੁੱਟ ਹੀ ਪੈਸੇ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੇ ਸਨ ਪਹਿਲੇ 15 ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ 13 ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ 10 ਦਿਨ ਪਿਛਲੇ 15 ਦਿਨ ਜਾਂ ਪਹਿਲੇ 15 ਦਿਨ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਇਸ ਪੈਸੇ ਦੀ ਤੰਗੀ ਕਿਸ ਤੰਗੀ ਤੋਂ ਵੀ ਮਾੜੀ ਹੈ ਹਵਾਲਾਤ ਦੀ ਇੱਥੇ ਆ ਹਸਪਤਾਲ ਦੀ ਦੰਦ ਦੁਖਣ ਦੀ ਨੀਂਦ ਨਾ ਆਉਂਦੀ ਜਾਂ ਹਵਾਲਾਤ ਦੀ ਤੰਗੀ ਤੋਂ ਵੀ ਮਾੜੀ ਹੈ ਅੱਜ ਸਿਰਫ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਅਸੈਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਲਾਸਟ ਵੀਕ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਹਿਕਮਤ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਕੀ ਅਰਥ ਹੈ ਹਿਕਮਤ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਅਰਥ ਦੱਸੋ ਵੈਦਗੀ ਹਕੀਮੀ ਘੁਮਿਆਰ ਸਿਆਣਪ ਸਲਾਹ ਹਿਕਮਤ ਦੇ ਮਾਹਿਰ ਹਿਕਮਤ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਕੀ ਅਰਥ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਹਿਕਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਨ ਇਹ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਇਆ ਜ਼ਫਰਨਾਮਾ ਇਕਾਂਗੀ ਚ ਵੀ ਹਿਕਮਤ ਵੈਦਗੀ ਹਕੀਮੀ ਘੁਮਿਆਰ ਸਿਆਣਪ ਜਾਂ ਸਲਾਹ
वैदगी जां हकीमी हिकमत, ठीक है, हकीमी हकीम जिहड़ा हकीम हुंदे ना, वैद हुंदे ने जिहड़े, ओह हकीम भी हुंदे ने, जां वैदगी जिन्हां नूं आंदी जां हकीम आंदे जिहड़े हुंदे ने, ठीक है, उहनां नूं कहिंदे हिकमत। और आपां उहदे विच कीता जफरनामा एकांगी विच शाही हकीम कादे माहिर सन, चलो कादे माहिर ने, भुल गए उत्थे क्वेश्चन आया सी, हिकमत दे माहिर, हिकमत मीन्स वैदगी दे माहिर, हकीमी दे माहिर ने, उहदे विच कौन है, शाही हकीम जिहड़े आए ने, उन्होंने की कहा कि वह हिकमत दे अजिहे माहिर ने अजिही दवाई बनाएंगे जिहदे नाल जहान पनाह बिल्कुल तंदुरुस्त हो जाएंगे। उत्थे भी यह वर्ड आया है, देखियो, हिकमत दे माहिर, वैदगी दे, हकीमी दे माहिर, नोट कर लियो बेटा। नैक्सट, काका किस वेले कुल्फी खाने लई मन गया सी, किस वेले कुल्फी खाने लई मनिया, दोपहर वेले, रात वेले, शामी जां सवेरे, शामी, उहनूं कहा शामी लैके देवांगे कुल्फी, पहला टरका दिता जदों उहने सवेरे आवाज दित्ती है ना, ओह दोपहर तों पहलां, उहने कहा नहीं शाम नूं लैके देवांगे कुल्फी, की कह के टाल दिता सी, शाम नूं लैके देवांगे कुल्फी। अगे बेरोजगारी दे भविख ने लेखक नूं की कर दिता सी, डरा दिता सी, कंबा दिता सी, उह तों हट के ने जिहड़े क्वेश्चन आपां पिछले वीक रिवाइज कीते ने, पर है उस तरह उत्थे इह सीगा कि किहड़े भविख ने, उत्थे आपां कीता सी बेरोजगारी दे भविख ने की कर दिता, हुण इत्थे है लेखक नूं की कर दिता, डरा दिता, कंबा दिता, खून कर दिता, ठंडा कर दिता, कंबा दिता सी, कंबनी चढ़ गई सी उहनूं किहदे बारे सुन के, बेरोजगारी दे भविख बारे सुन के किसनूं कंबी चिड़ गई, लेखक नूं, ठीक है, लेखक दे पिता नूं, लेखक नूं, लेखक दी पत्नी नूं, कि लेखक दे पुत्तर नूं, लेखक नूं, इह वी क्वेश्चन आ सकदा, ठीक है, किहड़ा भविख उसनूं कंबा दिंदा है, बेरोजगारी दा, इह आपां ऑलरेडी पिछले वीक कीता है, नोट करो बेटे, जिहड़े क्वेश्चन नहीं नोट किते होए, इह तुहाडे, देखो बच्चे आपां 2-3 टाइम्स प्रैक्टिस कर रहे हां, जो तुहाडे एग्जाम होने आ ना, तुसीं इदां दी नोटबुक बना लो, टोटल 5-6 चैप्टर है, उन्हां दे 50-50 क्वेश्चन दे सिर्फ आंसर आंसर ही रिवाइज कर लो, और जो तुसीं पेपर च करोगे तुहानूं कितना कितने याद होएगा कि आपां क्लास च सुनिया होया कि बेरोजगारी का भविख है, रिश्वतखोरी का भविख है, भ्रिष्टाचार का भविख है, जां रोजी रोटी का भविख कंबा दिंदा है, बेरोजगारी का भविख, ठीक है बच्चे। नैक्सट क्वेश्चन, लेखक ने किहड़े लोकां वांग चुप रहन दा फैसला किता सी, किहड़े लोकां वांग चुप रहन दा फैसला किता, बहादुरां वांग, सियाणियां वांग, कायरां वांग, फकीरां वांग, हाँ चुप रहन दा फैसला किवें किता, कायरां वांग, ओह एंड ते उहनूं लगदा है अपनी पत्नी नूं की कहिंदा एंड ते, कायर प्यो दे घर दलेर पुत्तर ने जन्म लिया, शुदैने तूं कुछ वंड, इह एंड इत्थे हुंदा कहानी दा। नैक्सट, मंगन विच किन्ना दुख हुंदा, मंगना किन्ना वड्डा दुख हुंदा, किवें, मौत जिन्ना, टीके जिन्ना, थप्पड़ जिन्ना, बहुत घट, इह तां सब नूं पता है कि मौत जिन्ना दुख दिंदा है मंगना, कि मंगना नहीं चाहिदा किसे कोलों, मेहनत कर लो, रुखी रोसी खा लो, मंगना तां मीन्स मौत दे बराबर है। नैक्सट, हिया शब्द दा की भाव है, कि उहदा हिया ही नहीं पिया, किहदे अगे हिया नहीं सी पिया, दस सकदे हो, मालक अगे अपनी तनखाह वधाउण दे लई कहिंदा हिया नहीं पिया, क्यों नहीं सी पिया हिया, क्योंकि उहनूं डर सी, पर हिया दा मतलब दसो, डर, चिंता, हौसला कि बेनती, हौसला, वेरी गुड, उहदा हौसला ही नहीं पिया, क्यों नहीं पिया, नो, हाँ बेरोजगार दे भविख कारण, ते दूसरा क्यों, कि मैनूं नौकरी तों की मिल जाना, जवाब मिल जाना, हां बेटे, नहीं नहीं डर नहीं, इत्थे हिया नहीं पिया, हिया दा मतलब पुछिया, उदा डर भी आ सकदा है, पर इत्थे की है, हिया मीन्स हौसला, हिम्मत, हौसला जां हिम्मत, उहदी हिम्मत ही नहीं पई, हिया दा मतलब इत्थे डर नहीं, बेनती भी नहीं है, अरजोई भी नहीं है, इत्थे मीनिंग की केड़े केड़े दित्ते है, डर, चिंता, हौसला, हौसला नाल उगलीक करके हिम्मत भी हो सकदा, ते बेनती, यस बेटी, अरजोई मीन्स बेनती, जिवें गुरु अमरदास जी की रचना पढ़ी आपां,
कृपा करके बख्श लो। उथे मनुख की कर रहा है परमात्मा अगे, अरजोई कर रहे, बेनती कर रहे, अरदास कर रहे, अरजोई अरदास बेनती, ये इको जे मीनिंग रख रहे शब्द ने, ठीक है। परमात्मा अगे अरदास कीती कि साडे ओगना नू बख्श देवे ते अपने नाल मिला देवे। वो अगले टेस्ट विच है तुहाडा, कवितावां जिहड़ियां ने अगली रिविजन टेस्ट है, दो कवितावां ते दो वार्तक ले, है ना। एक बुक इधर ले, फर्स्ट रिविजन टेस्ट जो अज दा टेस्ट है तुहाडा, अज दे टेस्ट अपीयर होना मैंडेटरी है, तुहाडे इंटरनल असैसमेंट दा पार्ट है। सब बच्चों ने टेस्ट देना है बेटे, ठीक है बच्चे, और अपने आप देना है ऑनेस्टली, क्योंकि तो बड़ी सैटिस्फेक्शन होगी जो तुम अपने आप दोगे कि हाँ मेरे भावे एक दो नंबर कम आ जाए, तुम होर मेहनत कर लोगे, पर करना अपने आप, क्योंकि तुम्हें सब कुछ आंदा। जे तुम क्लास च बैठ के अच्छे लिसनर हो, पेशेंस नाल सुनते हो। नैक्सट, काका कहानीकार दे नेड़े किस नाल खेड रहा सी, रबड़ दी गेंद नाल, छनकने नाल, छनकने नाल, पुराने बच्चे जो खेलते थे छनकना भी लैके खेलते होंगे सी, रबड़ दी कबूतर नाल, रबड़ दी बत्थक नाल। ते ओ रबड़ दी बत्थक किस तरह की सी, साबत सी, टुटी हुई सी, बड़ी अट्रैक्टिव सुंदर सी, पाटी हुई सी, वर्ड की आया पाटी हुई, वो पाट जांदी रबड़, ठीक है, क्यों जी रबड़ दी बत्थक सी, पाटी हुई। नैक्सट बेटे, कुल्फी वेचन वाला काके नू की लैके पिया, सोटी लैके, इट लैके, चपेड़ लैके के जुत्ती लैके, चपेड़ लैके, चपेड़ लैके ही उसी मां पई है, बाद विच जदों कौन लांबा लैके आंदी है, शानी, शानी कौन है, बुल्ली दी मां, बुल्ली कौन है, शाह दा मुंडा। हुण इदां कोई क्वेश्चन नहीं जिहड़ा नहीं रिवाइज होया, तुहानूं अंदर मैनूं लगदा चंगी तरह ये क्वेश्चन रिवाइज हो गए, ठीक है। इस करके मैं कहनी हां तुसीं अपने आप आंसर करना, ये ना होए कि तुसी किसे ते डिपेंड करो, दूजे दा आंसर गलत होए तुसी अपना गलत ही कर लो, अपने आप करोगे तो सारे आंसर सही होंगे। शानी कदे किसे दा की नहीं सी सुनदी, कदे किसे दा उलांबा नहीं सी सुनदी, सुझा उलांबा सुनेहा कि तरला उलांबा। अगला क्वेश्चन, तारे रुपये नहीं हुंदे, आके लेखक ने काके दा मानो की ढा दिता, तारे रुपये नहीं होंदे क्योंकि वो तारियां नू की समझदा काका, पर ये मानो उसा की ढा दिता, ध्यान नाल सुनो, दिल ढा दिता, मकान ढा दिता, सुपना ढा दिता, स्वर्ग ढा दिता, दिल ढा दिता, ठीक है। ये बुक च देख लो, दिल जां सुपना, उहदे सुपना भी हो सकदा, ठीक है। तारे रुपये नहीं होंगे, आके लेखक ने काके दा मानो की ढा दिता, वो दिल जा सुपना, ठीक है, अपा देख लियो बेटे। जस्ट वेट बेटे, पैरा है बेटे, देखो ध्यान नाल। यस, ਵੱਡਾ ਭਾਗ ਤਾਂ ਸੀ ਤਾਰੇ ਪਹੀਏ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਜੀ, ਤਾਰੇ ਰੁਪਈਏ ਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਇਹ ਆ ਕੇ ਤਾਰੇ ਰੁਪਈਏ ਨੇ ਦੀ ਮਾਨੋ ਉਸਾ ਸਵਰਗ ਢਾ ਦਿੱਤਾ, ਸਵਰਗ ਹੈ, ਸਵਰਗ ਨੋਟ ਕਰੋ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਸ਼ਨ ਦਿੱਤੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਸਵਰਗ ਹੈ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਆਪਸ਼ਨਸ ਗਲਤ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ, ਮਾਨੋ ਉਸਦਾ ਸਵਰਗ ਢਾ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਨੇ ਸਵਰਗ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਆਪਣਾ, ਸਵਰਗ ਢਾ ਦਿੱਤਾ, ਉਹ ਮੰਜੇ ਤੇ ਪਿਆ ਲੇਟ ਕੇ, ਆਖਿਰ ਤਾਰਿਆਂ ਵੱਲ ਦੇਖਦਾ ਹੀ, ਅਸਮਾਨ ਵੱਲ ਦੇਖਦਾ ਹੀ ਸੌ ਗਿਆ, मानो उसका स्वर्ग ढा दिता, स्वर्ग जा स्वर्ग, ठीक है बच्चे, क्लियर है। नेक्स्ट है जफरनामा इकांगी, जफरनामा इकांगी अपा लेख कर चुके हैं, डॉक्टर हरचरण सिंह का लिखा हुआ जफरनामा, एक खत है जो किस वालों लिखा गया बेटे, किस वालों लिखा गया, गुरु गोबिंद सिंह जी वालों। पहला अपा शॉर्ट च पहला समझ लिए, गुरु गोबिंद सिंह ने जफरनामा लिख के औरंगजेब नु की कहा है, उसनु लानता पाई है उससे किते हुए कर्मा करके, लानता पाई है कि जो ने कर्म किते ने वो बहुत ही माड़े ने, जिस करके वो सजा दा भागी है। किदे हाथ जफरनामा भेजा, दस सकदे ऑप्शंस, ऑप्शन दस, भाई दया सिंह, उत्थे आ जांदा भाई हिम्मत सिंह, भाई मोहकम सिंह, अस्त खान, जां भाई दया सिंह, भाई दया सिंह, ठीक है।
हुण आपां गल करिए बाकी क्वेश्चंस। जफरनामा इकांगी तुहाडी किहड़ी पुस्तक विच है? हुण पुस्तक दा नाम आ गया, साहित्यिक वनगियां, वनगी, साहित्य माला, साहित्य किरना। ओनली वनगी, एक है साहित्यिक वनगी जो कि लास्ट ईयर सीगी, ठीक है, सिलेबस विच साहित्यिक वनगी ते साहित्यिक किरना। पर हुण कल्ली किहड़ी बुक है? वनगी। ये भी क्वेश्चन नोट कर लो, केड़ी बुक छ? साहित्य माला दे विच की है बेटे? कवितावां ते वार्तक। वनगी विच की है? कहानी ते इकांगी। ये भी क्वेश्चन आ सकता है, कहानी ते इकांगी वाली केड़ी पुस्तक है तुहाडी पंजाबी दी? वनगी। और साहित्य माला की दी है पुस्तक? कवितावां ते वार्तक। ये हुण भुलोगे तां नहीं क्वेश्चन। नेक्स्ट, जफरनामा इकांगी किसकी रचना है? ऑलरेडी आपां कर लिया, डॉक्टर हरचरण सिंह। डॉक्टर हरचरण सिंह लेखक होया, नावलकार होया, नाटककार होया कि कहानीकार? हां जी बोलो, नाटककार। क्योंकि नाटक लिखा, इकांगी नाटक का एक छोटा रूप है। डॉक्टर हरचरण सिंह कवि है, नाटककार है, कहानीकार है, नावलकार, नाटककार है। कौन है? नाटककार। नेक्स्ट क्वेश्चन, डॉक्टर हरचरण सिंह, ये आपा ऑलरेडी कर लिया, केड़ी पुस्तक नु साहित्य अकादमी का पुरस्कार मिलिया? कल अज ते पलक। नेक्स्ट क्वेश्चन, औरंगजेब कौन सी? मुगल बादशाह, ठीक है, मुगल सल्तनत आ जाए, मुगल सल्तनत का बादशाह। किसा समकाली बादशाह? गुरु हरगोबिंद जी, गुरु अर्जन देव जी, गुरु गोबिंद सिंह जी। गुरु गोबिंद सिंह जी राते, जे गुरु तेग बहादुर जी आवे तो दोनों दा, गुरु तेग बहादुर जी का भी समकाली बादशाह है, क्योंकि गुरु तेग बहादुर जी की शहादत का हुक्म किसने दिता से? औरंगजेब ने। जड़ा सीस कटवाण का हुक्म औरंगजेब तो ही दिता गया सी, एड्डी वड्डी गलती की थी इन्हें। ते गुरु तेग बहादुर जी किसके पिता हुए ने? गुरु गोबिंद सिंह जी के पिता, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट, अस्त खान कौन सी? शाही हकीम, वित्त मंत्री, रसालदार, सूबेदार? सूबेदार सी, वो तो जड़ा ना सलाहकार जिन्हों कहते ने अहलकार, अहलकार मीन सूबेदार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औरंगजेब दी तीसरी बेगम दा की नाम सी? बेगम रजिया, बेगम रुकसीना, बेगम उदयपुरी। बेगम उदयपुरी, की नाम है बेटे? मुमकिन शब्द का की अर्थ है? मुमकिन, संभव, असंभव। असंभव नामुमकिन कहते हैं ना, ये मुमकिन नहीं है, मीन संभव नहीं है, संभव आएगा, असंभव नहीं आएगा। जे नामुमकिन वर्ड आंदा तां असंभव होना सी, ठीक है, कंफ्यूजन हो जानी है। मुमकिन मीन संभव, नामुमकिन मीन्स असंभव। नेक्स्ट, जिन्नत नू किसने जगाया सी? जदों उनू, जदों उसनू ना औरंगजेब नू आवाजा परेशान कर दिया, ते उच्ची उच्ची की कर रहे है? चिल्ला रहे है, चीख रहे है, पुकार रहे है, तो उनू कौन जगांदा है? जिन्नत उन्नी सानू, बेगम उदयपुरी। उसका भरा काम बख्श, दरबारी आके उठाते ने, जा अहलकार कौन उठाता है? अम्मी। जे कला अम्मी वर्ड आए तो अम्मी, अम्मी कौन है? औरंगजेब किसनू मस्जिद तक लैके जाने लई आखदा है? जीनत उन्निसा नू, बेगम उदयपुरी नू, शाही हकीम नू, जा अस्त खान नू? क्योंकि जो मस्जिद वाल जान लगता ना, उदो चारे ही उदे कोल ने, शाही हकीम भी पहुंच गया ना, ते अस्त खान भी पहुंच गया। आवाजा नू जदे उसने परेशान किया, ते बेगम उदयपुरी तो पहले ही उदे कोल सी, पर जो जिन्नत उन्निसा नू उस वेले कहंदा कि मेरी नमाज आ की हो रहा, वक्त खुंझदा जा रहा है, इस करके जिन्नत उन्निसा नू। बेगम उदयपुरी कौन सी? ये तो हुण तुहानू पता ही लग गया, औरंगजेब दी भैन, औरंगजेब दी तीजी इतालवी पत्नी। इतालवी आया इटालियन, इतालवी का मतलब की है? इटालियन। ये भी नोट कर लो, क्यों जी पत्नी सी? इतालवी उत्थे आ सकता, परशियन आ सकता, जर्मनी आ सकता, इतालवी।
वो तो लिखा ही होएगा वर्ड इतालवी तोड़ा ऑप्शन चाहे हैं ठीक है इतालवी औरंगजेब की धी सी कि औरंगजेब की मां सी औरंगजेब की इतालवी पत्नी किनवी वेरी गुड जीनत अपने पिता की किन्ने साल तो खिदमत कर ये क्वेश्चन अच्छी तरह हो गया तुम्हें रिवाइज 30 साल तो 40 साल 28 साल 25 साल 30 साल हजूर दे चेहरे ते अखां दी डैश चिंता भरी पई है खाली थां भरो अलामत रोशनी चमक सोच हजूर दे चेहरे ते अखां दी डैश चिंता भरी है अलामत रोशनी चमक सोच सोच की चिंता भरी हुई है ठीक है इतने सोच भी ना वर्ड गलत लिखा हुआ इतने आना सोच एक बार रीडिंग करना अलामत भी हो सकता है अलामत की चिंता अलामत मीन्स बुराइया की बुराइया की चिंता मैनू लगता अलामत वर्ड आएगा सोच नहीं आना सोच भी नहीं आना अलामत अलामत का मतलब होंगे बुराइया आने तो बुरे काम हुए ने ना अलामत की चिंता भरी हुई है नोट करो अलामत नेक्स्ट गुरु गोबिंद सिंह का खत लैके औरंगजेब को कौन आया दया सिंह ये तो तुम्हें क्लियर है जफरनामे ने औरंगजेब के जफरनामे ने औरंगजेब के केड़े जज्बे को हलून के रख दिता लोभी जज्बे को घमंडी जज्बे को अमानवी जज्बे को ते इंसानी जज्बे को लोभी घमंडी अमानवी अमानवी का मतलब मानवता तो रहत ते इंसानी सारे इंसानी जज्बे नूं हलूण के रख दिता कि इंसानियत कित्थे गई हर एक दिन इंसानी जज्बे नूं हलूण के रख दिता केड़े जज्बे नूं हलूण के रख दिता इंसानी जज्बे ये नोट करो तुहानूं आंसर आया नहीं बेटे नेक्स्ट क्वेश्चन अस्त खान नूं किसने बुलाया सी शाही हकीम ने जीनत ने बेगम उदयपुरी ने कि काम बख्श ने हुण ये भी क्वेश्चन तुहानूं देखो बेगम उदयपुरी ने बुलाया एक पासे उन्हें किन्नू जगाया ते दूसरे पासे सुनिया किन्नू भेजिया अस्त खानू इहदा मतलब किन्ने बुलाया बेगम उदयपुरी ने मैं तुहानूं बच्चे क्या भी सी एक बारी चंगी तरह रीडिंग कर लो ते मोटे मोटे क्वेश्चन दे आंसर जिहड़े ने ना ओह अंडरलाइन कर लो ये किन्ने अस्त खानू किसने बुलाया है बेगम उदयपुरी ने ठीक है बच्चे नेक्स्ट श्री गुरु गोबिंद सिंह जी नाल केड़े फौजदार रल गए सन नाम भी लिखाए तुहानूं अस्त खान ते मुअव्वज़ मुअज़्ज़म मुअज़्ज़म शहज़ादा जिन्हों कहिंदे मुअज़्ज़म शहज़ादा और अस शाही हकीम सैद खां ते रमज़ान खां रमज़ान खां जां मुहम्मद खां सैद खां जां नसीब खां अच्छा हरेक ऑप्शन दे विच ना सैद खां आया जां रमज़ान खां आया पर जिथे दो कट्ठे आणगे ना वो करैक्ट ऑप्शन है केड़े केड़े सैद खां ते सैद खां ते रमज़ान खां ये कौन सन फौजदार ये भी क्वेश्चन आना है कौन सन शाही हकीम अहलकार फौजदार फौजदार के सूबेदार फौजदार ਕਿਹੜੇ ਫੌਜਦਾਰਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਜੋ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨਾਲ ਜਾ ਰਲੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਖਾਂ ਤੇ ਸੈਦ ਖਾਂ ਰਮਜ਼ਾਨ ਖਾਂ ਤੇ ਨੈਕਸਟ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸਨੇ ਕਾਬੂ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਐਦ ਖਾਂ ਅਹਿਮਦ ਖਾਨ ਨੇ ਕਿਸਨੇ ਕਾਬੂ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦੇਖੋ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਮੁਹੰਮਦ ਖਾਨ ਨੇ ਸੁਹੇਲ ਖਾਨ ਨੇ ਵਜ਼ੀਰ ਖਾਨ ਨੇ वेरी गुड वजीर खां क्योंकि सरहंद दा सूबेदार उन्हें पंजाब दे सिखां नूं किवें कीता होया काबू विच कीता होया अपना रोह पाके ना वधीकियां कर करके जदों बंदा सिंह बहादुर ने बदला लिया ना तां लोकां ने सुख दा सां लिया सी क्योंकि सब नूं इन्हें तुसीं जूनियर क्लासे च लैसन भी पढ़िया बंदा सिंह बहादुर कि सुख दा सां लिया ते पंजाबियां विच हरमन प्यारा हो गया सी बहादुर दे नां नाल जाणिया जाण लग्या
फिर सिंह नाल हो गया बंदा बहादुर ही कहा जाता सी लोगों विच क्योंकि इन्हें लोगों नूं सुख का चैन दिवाया किदियां वधीकियां तो वजीर खान दियां क्योंकि वजीर खान ने सारे पंजाब दे सिखां नूं काबू कर लिया सी। नैक्सट गुरु गोबिंद सिंह जी ने औरंगजेब नूं कित्थे मिलन दा पैगाम भेजा सी मालवे दे समाने विच मालवे दे सरहंद इलाके च मालवे दे कांगड़ नगर विच मालवे दे चप्पड़चिड़ी दे सां कांगड़ नगर हुण देखो तुसीं कितना कितने वर्ड सुने ना तुहानूं फटाफट पता लग गया कि आपां कांगड़ नगर वर्ड सुनिया होया ज्यादा चप्पड़चिड़ी दा नाम भी आंदा है जिथे कि एक अजायब घर बनिया बंदा बहादुर की याद विच। नैक्सट क्वेश्चन वजीर खान ने गुरु जी दे छोटे साहिबजादियां नूं किवें मरवाया सी तलवार दे नाल धाड़ लग करके यस बेटे चमकौर दी गढ़ी भी शहीद करके जहर दे के जां नीहां विच नवा के छोटे साहिबजादे ने नीहां विच नवाएगा सन ते वड्डे साहिबजादे चमकौर दी गढ़ी विच आप लड़दे लड़दे शहीद होए सन। क्लीयर है बेटे हुण आपां करिए मुहावरे कक्का ते खक्खा भाग मुहावरे देखो बेटे कक्का ते खक्खा भाग कक्का भाग विच आपां ऑलरेडी रिवाइज कर चुके हैं कक्का भाग है ना कक्का भाग विच एक बार फिर चंगी तरह कर लो जिहड़े तुहानूं औखे औखे मुहावरे ने मैं तुहानूं एक बार बोल दिंदी हां सारे सिर्फ औखे वाले बोलांगी बेटे उहनां दे मीनिंग समझ लैणा कख ना रहना तबाह हो जाना बर्बाद हो जाना कखो होले होना शर्मिंदा होना नाल नाल मिलदे जुलदे दसांगी और कन के सलमाना कन वलेट के तुने तुसी इको जे कर ले होया परवाह ना करनी और कन्ना ते जूना सरकनी कोई असर ना होना। अगे है कन कुतर ने ये फिर भुल गए तुसी कन कुतर ने कौन दसेगा ऑनलाइन स्टूडेंट कन कुतर ने दा मीनिंग दसो बटे बिसम यस बेटे ऑनलाइन स्टूडेंट्स बिसम नहीं जी चराना नहीं पता कन कुतर ने ओ हुंदा कन्नी कतराना जी चराना दा मतलब हुंदा कन्नी कतराना जेड़े बच्चे पढ़ाई तो कन्नी कतराउंदे ने ओ सफल नहीं हुंदे ओ कन्नी कतराना है देखो थोड़ा जिहा फर्क ही है। हाँ जी कन कुतरना दा मतलब हुंदा है ठग लेना कन कुतरना ठग लेना ठीक है क्लियर है कन कुतरना मतलब मैं सावधान होना चुकन्ने होना ठग लेना यस। नेक्स्ट है कलेजा विन्या जाना किस अपने तो दुखी होना किसी गल का बहुत दुख होना किसी बच्चों दी माड़ियां करतूतां देख के कोई दुख भरी घटना सुन के कलेजा विन्या छोटे साहबजादों की शहादत बारे सुन के बंदा बहादुर का तो कलेजा ही विन्या गया उहदा तां खून खोल उठिया देखो दो मुहावरे आ गए खून भी खोल उठिया ते कलेजा भी विन्या गया ते उहने कहा सी मैं हर कुरबानी देने लई तैयार हाँ हुण कि मैं तुहाडा ही बंदा हाँ गुरु गोबिंद सिंह जी नूं कहता सी दो मुहावरे आ गए खून खोलना जोश विच आ जाना गुस्से विच ते इक है कलेजा विन्या जाना देश की वंड समय है ना जिन्हां दे नाल बुरा होया उन्हां दी गल सुन के पंजा साहिब दा साका सुन के ननकाणा साहिब दा साका साका कोई भी होवे साका मीनस की हुंदा खूनी घटना जलियां वाले बाग दा साका सुन के सब दा कलेजा भी नहीं आ गया कि इन्ने निर्दोष लोगों नूं गोलियां नाल भुन सुट्टिया। नैक्सट कित्ती कराई खूह विच पै जानी कित्ती कराई खूह विच पै जानी हां कित्ती कराई खूह च पैनी ऑनलाइन स्टूडेंट्स ओए सारी मेहनत खराब जानी बर्बाद हो जानी एवें गवा देनी मेहनत ठीक है बड़िया मेहनत दे नाल उन्हें मेडिकल च दाखला कराया पढ़ाई विच छड़ के आके उन्हें कित्ती कराई खूह च पा दे किन्ने सुपने से कि इन्हू डॉक्टर बनाना पर उसने कित्ती कराई सारी खूह विच पा दित्ती विच ही छड़ आया काया पलट देना काया पलट देना आप ऑलरेडी कित नवा नरोआ कर देना रंग रूप बदल देना ठीक है सकारात्मक सोच रख के जे पढ़े लिखे नौजवानों ने आके पिंड की काया ही पलट दी है सुधार लिया वेरी गुड सुधार लिया नवा नरोआ कर देना जा रूप बदल देना
अगे है कॉल पालने, कॉल कॉल नहीं है कॉल। अच्छा कॉल का तुम्हें मीनिंग आना चाहिए, कॉल का मतलब होंगे वादा इकरार। एक होंगे कॉल देना, एक होंगे कॉल पालना। पालना मीनस इकरार निभाना। पंजाबी कॉल पालते हैं, कॉल तो मुकरते नहीं। अच्छा दो मुहावरे हो गए, कॉल पालना ते कॉल देना, वादा करना। पंजाबी अजिही अणख वाली कौम है, कॉल दे के मुकरते नहीं, निभाते ने आखिरी दम तक। ते कॉल पालना का मतलब क्या, निभाना। ठीक है नेक्स्ट, कच्चिया गोलियां खेडना। आप कह दें चलो मैं वाक बनानी हाँ, मैं कच्चिया गोलियां नहीं खेडिया, जरा मैं ओदिया गलों में आ जावगा। हूँ मीनिंग दसो, कच्चिया गोलियां खेडना। नहीं मैं तुम्हें दसा वाक बना के दसा, अपने आप दसो। चलाक होना, भोले पाले होना, शर्मिंदा होना, भोले पाले होना। मैं भोला पाला नहीं जरा उस दलों आ जावगा। मैं कच्चिया गोलियां नहीं खेडिया होया, कच्चिया गोलियां खेडना, भोले पाले होना। देख लो तुम्हें यह इन्ना ईजी मुहावरा से नहीं आया। नेक्स्ट नेक्स्ट वन इज कलम का धनी। एक हों किस्मत का धनी, एक हों कलम का धनी, दोनों मुहावरे है। चलो दोनों का मीनिंग दस दो। एक कलम का धनी, किस्मत का धनी, और मैं रिवाइज कराए हुए हैं तुम। कलम का धनी है बहुत वड्डा लेखक, भाई वीर सिंह होया, डॉक्टर हरचरण सिंह होया, ठीक है, नानक सिंह नावल कराया, कलम का धनी है। तो किस्मत का धनी, चंगी किस्मत वाला, वो तो किस्मत का धनी है, बड़ी छेती उसका वीजा लग गया। ठीक है बड़ी छेती उन्होंने डॉक्टरी करदे ही वड्डा डॉक्टर बन गया है। वो की है किस्मत का धनी। क्लियर बच्चे। नेक्स्ट वन इज कुजे विच समुंदर बंद करना। कुजे विच समुंदर बंद करना, वड्डी गल नूं थोड़े शब्दों में कहना। हुण कुजे शब्द आंदा है, उन्हूं मुहावरा पूरे करो। कुजे विच मिट्टी बंद करना, कुजे विच खूह बंद करना, कुजे विच समुंदर बंद करना, कुजे विच समुंदर बंद करना। चलो बेटे ऑल द बेस्ट फॉर टुडेज रिवीजन टेस्ट। थैंक यू सो मच।